Okay, good afternoon, all of you. Happy Dashara to all of you. Good afternoon, So sir. today we are going to deal with the nature and process of control. Na? So is it visible? Na? Yes, sir. Is it? Okay. So see, as far as control is concerned, see, in every activity there is a need and requirement of control. ठीक है, अगर आप कंट्रोल नहीं करोगे तो क्या होगा? If you are not controlling things properly, so ultimately wastage जो है वो increase हो जाएगा. Whether we talk about wastage of finance, wastage of manpower, see, each and every wastage should be increased. So ultimately, the end of the time, the burden in the shoulder of the organization will also increase. So there is a need and requirement to check whether things are in right डायरेक्शन और नॉट. ठीक है, तो अगर गाड़ी यानी ट्रेन अगर पटरी पे चल रही है तो देयर इज नो प्रॉब्लम. ठीक है, लेकिन अगर वो पटरी से उतर जाएगी तो क्या हो जाएगा? चांसेस ऑफ एक्सीडेंट इंक्रीज हो जाए. ठीक है, सो नाउ वी डिस्कस नेचर एंड प्रोसेस ऑफ कंट्रोल. सो control consists of the steps taken to ensure that the performance of the organization conforms to the plans. See, we all are familiar is that there are 5 steps of management. Okay, so there is a some plan which is in your mind. So there is a chances it will be happen, maybe may not be. ठीक है, so वो at the end of time वो result को लाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? चीजों को कंट्रोल करना पड़ेगा. The things which you are having. तो normally हम कंट्रोल किसको कर सकते हैं? Man, material, machine, method, mechanism. ठीक है, तो ये जो सारी चीजें उसको अल्टीमेटली मनी ऑल्सो. ठीक है, तो आप जो इन्वेस्ट कर रहे हो उसी को कंट्रोल करोगे. तो कंट्रोल कंसिस्ट ऑफ द स्टेप्स टेकन टू इंश्योर दैट द परफॉर्मेंस ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन conforms to the plan. So suppose if you are interested to make a house or home, अगर हम एक बात करते हैं इन जनरल कि हमको एक घर बनाना है. ठीक है, तो अगर आपको घर बनाना है, so definitely you have to hire a person who is well familiar with how to make the house. ठीक है, तो उसके लिए हम जो है वो एक पर्सन को हायर करेंगे जो यही काम करता है. ठीक है, तो उससे हम जो डील करेंगे कि आप पर स्क्वायर फीट चार्जेस क्या लोगे. ठीक है, तो पर स्क्वायर फीट चार्जेस में उसमें भी देयर आर 2 थिंग्स. आप विद मटेरियल ले सकते हो, विदाउट मटेरियल ले सकते हो. ठीक है, अगर आप उसको विद मटेरियल प्रोवाइड करते हो तो बट ऑब्वियस सी बात है उसके जो चार्जेस होंगे वो थोड़े ज्यादा होंगे. ठीक है, और विदाउट मटेरियल में उसके चार्जेस क्या होंगे? थोड़े कम होंगे. हाँ, बट सेम वे जब आप उसको विद मटेरियल देते हो तो आपको पैसे ज्यादा देने पड़ेंगे, आपका सरदर्द थोड़ा कम होगा. ठीक है, और अगर आप जस्ट रिवर्स करते हो, अगर आप मटेरियल अरेंज करके दोगे तो you should move for 3 to 4 shops and compare the price, and then at the end of time you select one shop where there is a minimum price and the availability of material is good enough. ठीक है, तो क्वालिटी चेक करने के बाद वो होगी. तो अब वो जो पर्सन है जिसको आपने हायर किया है, ठीक है, तो वो क्या लेके आएगा? मटेरियल लेके आएगा. और क्या लेके आएगा? मैन लेके आएगा. ठीक है, और क्या लेके आएगा? मशीन भी लेके आएगा. ठीक है, सो टाइम टू टाइम यू हैव टू चेक. अच्छा, आज क्या काम होगा,
ठीक है, आज आपके कितने नंबर ऑफ लेबर लगेंगे, हमारा जो प्लान है वो कितने टाइम ड्यूरेशन का है, वेदर आवर प्लान इज 6 मंथ, 9 मंथ और 12 मंथ्स। सो वी हैव टू चेक कि हमारा जो प्लान चल रहा है, आज फाउंडेशन डला, आज जो भी हुआ काम, तो कितना मटेरियल आया, ठीक है। सो यू हैव टू मेंटेन प्रॉपर रिकॉर्ड्स कि आज कितने ट्रक आपके ब्रिक्स आए हैं, ठीक है, इतनी बोरी आपकी सीमेंट आई है, ठीक है, इतना छड़ा है। तो आपको ये क्या करना पड़ेगा, नोट डाउन करना पड़ेगा। एट द एंड ऑफ टाइम यू हैव टू चेक, मींस यू हैव टू कंट्रोल कि भाई ये इतना सारा जो मटेरियल आया है वेदर इट्स प्रॉपर यूटिलाइजिंग और नॉट, ठीक है। तो ये जो लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे, ये अल्टीमेटली वेस्टेज तो नहीं कर रहे हैं, अपना काम किए, जो छूट गया उसको इधर उधर फेंक दिए और चले गए। सो अल्टीमेटली लॉस क्या होगा, आपका होगा, ठीक है। तो ये जो एक्टिविटीज, जो हमको क्या करना है, कोई भी एक्टिविटीज को है वो कंट्रोल करना है। इन सेम वे एज फार एज ऑर्गेनाइजेशन इज कंसर्न, अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो ऑर्गेनाइजेशन भी यही करता है, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन हायरिंग एम्प्लॉइज, ठीक है, जिनको वो क्या करता है, सैलरी पेड करता है। तो ऑर्गेनाइजेशन ऑल्सो एक्सपेक्टिंग कि मैं जो पे कर रहा हूँ मुझे उससे 10 गुना, 20 गुना, 30 गुना ज्यादा मुनाफा मिले, ठीक है। क्योंकि अल्टीमेटली जो एंटरप्रेन्योर है और बिजनेसमैन है, उसका मेन मोटो क्या है, इज टू अर्न प्रॉफिट, ठीक है। विदाउट प्रॉफिट नो वन कैन इन अ पोजीशन टू सर्वाइव। तो आप ये देखो कि अगर आप किसी एम्प्लॉय को हायर किए हो और उसको पेमेंट दे रहे हो, तो वो एट द एंड ऑफ डे वो जो कॉस्ट है जो इनकर हो रही है उसको जस्टिफाई कर रहा है कि व्हाट इज द रिजल्ट एट द एंड ऑफ द डे, ठीक है। तो आपको उसको टाइम टू टाइम चेक करना पड़ेगा। डेली बेसिस पे तो चेक नहीं हो पाता, इन अ वीक और 15 डेज में कर लो और इन अ मंथ। सो यू हैव टू चेक कि हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन का मोटो है और एम है, वेदर इट्स फुलफिल और नॉट। तो हमारा जो प्लान है उसको क्या होना है, प्रैक्टिकल शेप में आना, ठीक है। तो देयर आर सम डेफिनेशन व्हिच इज गिवन बाय ऑथर्स। Control implies measuring of actual performance. See what happened. See, we all are having some expectation कि इसको इतने दिन में complete करना है और इतने महीने में complete करना है. But this is just our assumption और हमारा expectation है. But practically में वो कितना होगा ये आपको check करने से पता चले, ठीक है. So comparing it with the standard set by plan. ठीक है, so definitely you are having some plan in your mind and at the end of time you have to check कि practical में ये कितना applicable है। हम अगर किसी चीज को बोल रहे हैं कि ये within 10 days complete हो जाएगा, तो practical में कई बार ऐसा होता है 10 days से थोड़ा सा time duration ज्यादा लगता है, ठीक है। So that's why it is said that there is a difference between practical और theory, ठीक है। दोनों में हमेशा ही डिफरेंस होता है, ठीक है। डिफरेंस कम ज्यादा हो सकता है लेकिन डेफिनेटली देयर इज अ डिफरेंस। एंड करेक्शन ऑफ डेविएशन ऑफ एंश्योर अटेनमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव अकॉर्डिंग टू प्लान। ये जो करेक्शन जो बोल रहा है, इट मींस दैट जो डिफरेंस है उसको चेक करने बोल रहा है, उसको कम करने बोल रहा है, क्योंकि व्हाटएवर एक्सपेक्टेशन यू आर हैविंग, so you do one thing, you always try कि आपने जो प्लान किया है, जो प्रैक्टिकल और रियलिटी में देयर इज अ स्लाइट डिफरेंस, लेकिन बहुत ज्यादा डिफरेंस ना, ठीक है। सपोज मैंने किसी चीज का टारगेट लिया है 14 डेज, अगर वो 15 डेज में हो रहा है, 16 डेज में हो रहा है, वो चलेगा, लेकिन 14 का अगर 20 हो रहा है तो फिर थोड़ा सा प्रॉब्लम है। क्यों? बिकॉज आपको वो 6 डेज का पे भी करना पड़ेगा, उसका मटेरियल भी लगेगा, सारी चीजें, आपकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सो अल्टीमेटली ऑर्गेनाइजेशन का प्रॉफिट क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो यू शुड चेक, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ ये जो मैनेजर्स होते हैं, एज फार एज ऑर्गेनाइजेशन मैनेजर, वो तो
दिन का क्या बात है, वो 2-2 4-4 घंटे में चेक करते हैं कि अच्छा ये इतना टाइम ड्यूरेशन था, ये कैसे हुआ। फिर वो आके उसको थोड़ा सा अगर लग रहा है कि ये काम स्लो जा रहा है तो उसको थोड़ा सा स्पीड करेंगे, थोड़ा डांटेंगे कि ये कैसा काम कर रहे हो भाई, तुम इतना स्लो कर रहे हो, उसको स्पीड बढ़ाओ, ठीक है। बाकी लोग क्या कर रहे हैं तो वो फिर उसको थोड़ा सा मींस पुशअप करेंगे, तो फिर वो अपने नीचे के लोगों को पुशअप करेगा, तो डेफिनेटली देयर इज अ इंक्रीज इन स्पीड, ठीक है। तो ये होता है, आप लोगों ने भी देखा होगा, ठीक है। तो दिस डेफिनेशन गिवन बाय अर्नेस्ट डाले, ठीक है। एंड देन नेक्स्ट डेफिनेशन, कंट्रोल इज द प्रोसेस ऑफ चेकिंग टू डिटरमाइन वेदर और नॉट प्रॉपर प्रोग्रेस इज बीइंग मेड towards the objective and goals and acting if necessary to correct the deviation। देखो ये भी सेम वैसे ही है, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, कंट्रोल क्या है, इज द प्रोसेस टू चेकिंग डिटरमाइन वेदर और नॉट प्रॉपर प्रोग्रेस इज बीइंग मेड टुवर्ड्स द ऑब्जेक्टिव। तो जो आपका ऑब्जेक्टिव है वो कंप्लीट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है, इसको चेक करना है, ठीक है। और अगर आपका ऑब्जेक्टिव और गोल कंप्लीट नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, टाइम टू टाइम करेक्शन करना है, ठीक है। सो व्हाट एवर एक्सपेक्टेशन यू आर हैविंग यू शुड इम्प्लीमेंट, ट्राई टू इम्प्लीमेंट, ठीक है। तो अगर कोई मिस्टेक हो रही है तो यू शुड ऑल्सो गाइड देम कि ये चीज ऐसी होनी चाहिए, ठीक है, इसको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आप इस क्वालिटी एज वेल एज क्वांटिटी बोथ यू हैव टू मैनेज, ठीक है। आपको टाइम के साथ काम को भी आगे बढ़ाना है और उसका जो क्वालिटी मेजर्स है व्हिच इज आल्सो चेक, ठीक है, उसको भी चेक करना है। देन नेक्स्ट पॉइंट इज नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स बोथ आर सेम थिंग, ठीक है। तो नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजरियल कंट्रोल, तो फर्स्ट पॉइंट है इसमें इम्पोर्टेंट मैनेजमेंट फंक्शन। सो डेफिनेटली दिस इज इम्पोर्टेंट एज फार एज मैनेजमेंट इज कंसर्न। तो दिस इज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट मैनेजमेंट फंक्शन। तो कंट्रोल इज एन indispensable function of management. It is a follow-up action taken to achieve the efficiency of other managerial function, ठीक है। तो देखो आपको टाइम टू टाइम चेक करने की रिक्वायरमेंट है। देखो आज की डेट में अगर हम बात करते हैं एज फार एज छत्तीसगढ़ इज कंसर्न, तो आप देखो यहाँ पे बहुत सारे ओवर ब्रिज बन रहे हैं, बहुत सारे अंडर ब्रिज बन रहे हैं। हम ये भिलाई से रायपुर जाते हैं तो आप देखो ये जो रोड है इसमें बहुत ज्यादा डस्ट है, ठीक है। तो आने वाले टाइम में डेफिनेटली द मोमेंट दे आर कंप्लीटिंग देयर प्रोजेक्ट्स, ठीक है, तो ये बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स है। आप लोगों ने देखा होगा ये नेहरू नगर में भी इतना बड़ा प्रोजेक्ट बन रहा है, ठीक है। बिकॉज वो जो ट्रेन की लाइन थी, ड्यू टू ये जो लाइन है वो 1 2 3 लाइन है, तो वहां पे क्रॉसिंग में बहुत डिफिकल्टी होती थी। अगर आपको जाम में फंसे हो, ठीक है, तो आपको आधे आधे घंटे 40-40 मिनट खड़े रहना पड़ता था। तो while solving this problem ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज दोनों बन रहे हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये जो ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज बन रहा है डेफिनेटली देयर इज अ बजट, ठीक है। तो ये जो बजट है और ये जो बजट है उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, कंपनी जो होती है वो अपना टेंडर अप्लाई करती है, ठीक है, गवर्नमेंट के पास। तो गवर्नमेंट ये चेक करती है, सपोज देयर आर 3 टेंडर्स, ठीक है, गवर्नमेंट के पास आते हैं तो उसमें वो रेट को चेक करेगी कि जो प्राइस है वो सबसे ज्यादा कम किसकी है, ठीक है। प्राइस कम होने के साथ सिर्फ प्राइस ही मैटर नहीं करता है। सपोज अगर आपने प्राइस तो कम दिखा दिया लेकिन आपकी क्वालिटी घटिया है, विच इज एप्लीकेबल, यूजफुल है, कोई यूजफुल नहीं है। देखो नितिन गडकरी लोग का नाम सुना है आप लोगों ने, नितिन गडकरी? यस सर। क्या बात है। यस सर। हाँ, तो ये नितिन गडकरी जी कौन है बताइए? नितिन गडकरी कौन है भाई? कौन सा मिनिस्टर है अभी?
गूगल कर रहे हो क्या तुम लोग? हाँ बोलो, हाँ बोलो, कौन बोला ये सर अभी? कामेश पटेल। हाँ बोल भाई, बोलना, आवाज नहीं आ रही मेरे को। हाँ बोलो। इशिता, टेल मी। यस सर। हाँ, ये कौन से सर मिनिस्टर है रोड हमारे? ट्रांसपोर्ट वेरी मिनिस्टर। गुड, वेरी गुड। अच्छा, इनको क्यों बनाया गया है ये? क्यों बनाया गया होगा? रोड ही क्यों सर दिए? हाँ, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, विच इज वेरी एसेंशियल एज यस फार सर। एज डेवलपमेंट ऑफ कंट्री। लेकिन इन्हीं को क्यों दिया गया? नितिन गडकरी को ही क्यों दिया गया? राजनाथ सिंह को क्यों नहीं दिया गया? और किसी दूसरे नेता को क्यों नहीं दिया गया? इज देयर एनी रीजन? कुछ कारण है उसके पीछे, या फिर ऐसे ही दे दिए रैंडमली? बोलो। ओपन फॉर ऑल। ठीक है, मैं किसी पर्टिकुलर एक से, ये इशिता से ही नहीं पूछ रहा हूँ। ठीक है, कामेश आप भी बता सकते हो। ठीक है, और भी बच्चे हैं, देवश्री, तुम कुछ बोलते नहीं हो। खुशबू साहू, पुनिका, नीतुश्री, प्रफुल्ल, मैं सबसे पूछ रहा हूँ। ठीक है, ये किसी एक बच्चे के लिए नहीं है क्वेश्चन। सो डू यू नो दैट ऐसा क्यों किया गया है? पता है तो यस बोलो, नहीं पता है तो आगे चलते हैं। हाँ, किसी कोई कुछ बोला था? देवश्री कुछ बोल रहे थे आप? नहीं पता। अच्छा अच्छा, किसी को पता है? किसी को पता है? मोनिका सिन्हा, नो सर। इंदू, हाँ, चलो ठीक नहीं है। सर। देखो, अच्छा देखो, सी, हमारी क्लास में इतने सारे बच्चे, ठीक है, नीतू है, निधि है, निधि है, निधि, आज निधि नहीं है क्या? नो सर। नो सर। नो सर। तो देखो, जब ग्रुप बनाने की टर्न आती है ना, तो वर्क असाइन होता है निधि को। ठीक है, बता सकते हो क्यों? क्योंकि अगर निधि को ये बोला गया है कि बेटा आप ये मैनेजमेंट कंसेप्ट का ग्रुप बना देना, तो वी आर वेरी मच श्योर दैट कि अगर हमने वो निधि को बोला है ना, तो वो काम हो जाएगा। ठीक है, एज फार एज महाराष्ट्र इज कंसर्न, ठीक है, अगर हम बात करते हैं, कहाँ की बात करते हैं, महाराष्ट्र की बात करते हैं अगर, ठीक है, तो आपको पता है कि महाराष्ट्र में जो ट्रैफिक है, ठीक है, बहुत ज्यादा रश है। एक प्लेस से दूसरे प्लेस में जाने के लिए इट विल टेक टू मच टाइम। ओके, तो सी व्हाट हैपेंड, पीपल दे आर फेसिंग सो मेनी प्रॉब्लम। ठीक है, तो इज देयर एनी सॉल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम? डेफिनेटली यस, देयर इज सम सॉल्यूशन। तो वो सॉल्यूशन क्या है? दिस इज ओनली द सॉल्यूशन टू कनेक्ट पीपल इन डिफरेंट वेज। ठीक है, लाइक ओवर ब्रिज, ठीक है, अंडर ब्रिज, और आप उसको कनेक्ट करो। तो ये जो नितिन गडकरी है, इन्होंने महाराष्ट्र में बहुत अच्छा काम किया है, बहुत अच्छा काम। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एज फार एज नेशन लाइक इंडिया इज कंसर्न, तो ये जो प्लान था, ठीक है, इसमें स्वर्णिम चतुर्भुज, हमारे जो फॉर्मर पीएम थे, आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी, तो उनका एक प्लान था स्वर्णिम चतुर्भुज। ठीक है, तो वो जो रोड मैप प्लान था, उसका मेन मोटो इज दैट कि हम क्या करेंगे, छोटी छोटी जगहों को बड़े बड़े उसके साथ कनेक्ट करेंगे, जो मेट्रो सिटीज है, ठीक है, जो बड़ी जगह, ठीक है, तो उससे कनेक्टिविटी जब हो जाएगी ना, तो बहुत सारा प्रॉब्लम ऑटोमेटिक सॉर्ट आउट हो जाएगा। सपोज एज फार एज फार्मर इज कंसर्न, फार्मर के पास आपका जो फसल है वो कटता है, लेकिन उसके पास अवेलेबिलिटी ऑफ रोड नहीं है कि वो सीधा मंडी में अपना फसल बेच के आ सके। ठीक है, तो उसको क्या करना पड़ता है, ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट इतना ज्यादा हो जाता है ना,
कि वो बोलता है भैया मैं तो ना मार्केट में जाके नहीं बेच पाऊंगा, क्योंकि वो उस कॉस्ट को बियर नहीं कर सकता। तो इसका फायदा जो होता है वो बिजनेसमैन लोग उठाते हैं, अपनी पर्सनल गाड़ी लेके आते हैं, डायरेक्ट उससे सामान ले लेते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा के उसको कस्टमर को सेल करते हैं। तो ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए डेफिनेटली देयर इज अ रोड, देयर इज अवेलेबिलिटी ऑफ रोड, कनेक्टिविटी ऑफ रोड, ठीक है, इसको छोटी छोटी जगहों से जोड़ना, ठीक है। और अगर आप ऐसा करते हो, देखो इंडिया में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, इफ देयर इज अ प्रॉब्लम डेफिनेटली देयर इज अ अल्टरनेटिव एंड सॉल्यूशन। तो यहाँ पे देखो इससे क्या होगा, जैसे सपोज किसी की तबीयत खराब होती है, किसी को प्रॉब्लम आती है, कोई छोटी जगह में रहता है और उसको बड़ी जगह में लेके जाना, तो इफ देयर इज अ रोड, आप रात को भी लेके जा सकते हो, ठीक है। इफ देयर इज इमरजेंसी यू कैन मूव वाया रोड, देयर इज नो नीड एंड रिक्वायरमेंट। अगर हमारे पास टाइम है तो हम ट्रेन से जा सकते हैं, फ्लाइट से जा सकते हैं, लेकिन इन केस ऑफ इमरजेंसी, हम रोड से भी जा सकते हैं, ठीक है, जिसको आपातकालीन स्थिति कहा जाता है। तो दिस इज वेरी एसेंशियल एंड गुड। तो महाराष्ट्र में जो ये नितिन गडकरी है ना, उसने इतना अच्छा काम किया, मैं आपको बता रहा हूँ, इसने इतना अच्छा काम करके दिखाया है कि ये जो आप सड़क एंड परिवहन मंत्री जो बोल रहे हैं, रोड एंड ट्रांसपोर्टेशन, दैट्स व्हाई इसको मोदी सरकार ने ये पोस्ट दिया है, बिकॉज ही डिजर्विंग दिस पोस्ट, और इसने बहुत अच्छा काम किया। आप महाराष्ट्र में जाइए, देखिए बहुत सारे ओवरब्रिज बने हुए हैं जिससे आप बहुत जल्दी एक दूसरे स्थान तक इजीली यू कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, व्हिच इज गुड, व्हिच इज रियली गुड। देखो मेट्रो सिटी में ना सबसे मेन प्रॉब्लम होता है ट्रैफिक, ठीक है। आपका ड्यूटी जितना दे रहे हैं ना, सपोज आई एम हैविंग 10 आवर्स ड्यूटी, 10 घंटे का ड्यूटी है, लेकिन आने जाने में ही आपको 3-3 घंटे और लग जाते हैं, तो 16 घंटे का हो जाता है, ठीक है। बॉम्बे वगैरह आप लोग घूमने जाइए, देखिए मेट्रो भी चल रही है, लोकल भी चल रही है, और रश इतना ज्यादा है, ठीक है। आपने देखा होगा मूवीज वगैरह में, लोकल ट्रेन में भीड़ इतनी ज्यादा है कि अगर आप उस फ्रीक्वेंसी के साथ मैच नहीं किए तो वो जो भीड़ है आपको लात मार के बाहर निकाल देगी और लात मार के अंदर कर देगी। सो दिस इज प्रॉब्लम। तो ये जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन यही है, ठीक है। और ये अभी अपने को यहाँ पे भी दिख रहा है, अपने छत्तीसगढ़ में भी दिख रहा है, ठीक है। अब छत्तीसगढ़ में भी मैं आपको बता दूं, छत्तीसगढ़ को आप ऐसे हल्के में मत लीजिए, अभी यहाँ पे भी आयाम, ठीक है, आयाम आ रहा है, ठीक है, ये जो कुटेला भाटा है यहाँ पे, और अपने रायपुर में आप देखिए एनआईटी वगैरह तो पहले से ही है, ठीक है। तो ये सारी जो है वो दिस इज ऑल्सो अ सॉर्ट ऑफ इंडिकेशन। आपको पता है जो बड़ी जगह, जो कोई भी बड़ा इंस्टीट्यूट कभी भी स्टैब्लिश होता है तो सबसे मेन इंपॉर्टेंस होता है रोड, ठीक है। रेलवे स्टेशन से आपके रोड के लिए ट्रांसपोर्टेशन इजीली अवेलेबल है कि नहीं, क्योंकि जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं वो कई बार छोटी जगह से भी आते हैं, तो उनको कोई प्रॉब्लम ना हो व्हाइल रीचिंग दी इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, वो चीप कॉस्ट पे आ सके बिकॉज दे आर टैलेंटेड। तो ये सब चीजों को गवर्नमेंट ऑल्सो प्रॉपरली टेक केयर करती है, प्रॉपरली अपने माइंड में रखती है, ठीक है। तो ये आप लोग को कुछ आई थिंक समझ में आया होगा, पता नहीं आया है कि नहीं। तो इम्पोर्टेंट मैनेजमेंट फंक्शन, तो कंट्रोल इज एन, एज आई ऑलरेडी टोल्ड दैट इट इज अ फॉलो अप एक्शन taken to achieve the efficiency of other managerial function. Control is affected by other functions and in turn it affect the other functions of management. Even management has to exercise control irrespective of the level of his authority and the nature of job. Okay. And next point, continuous process. As I already told that कि आप cheap rate पे तो डाल दिए, बट टाइम टू टाइम आपको मैनेज करना, ठीक है। रोड सेफ्टी में देखो, ये जो आज की डेट में आप लोगों ने देखा है, क्या देखा है, जो व्हीकल्स की स्पीड है, ठीक है, बहुत ज्यादा स्पीड चला रहे हैं, स्पेशली एज फार एज यूथ इज कंसर्न, ठीक है।
आप लोग भी न्यूज वगैरह पढ़ते होगे, आप लोगों ने देखा होगा स्पीड जो है वो बहुत ज्यादा है, ठीक है। और मैं बताऊं आपको, ये जो लीकर कंजम्पशन है, नॉट ओनली बॉयज, nowadays girls also consuming, तो ये जो लीकर कंजम्पशन है, ये लीगर कंजप्शन यानी कहीं ना कहीं ये लोग एंटी नार्कोटिक ये जो एक्टिविटीज है उसमें इन्वॉल्व होते हैं, ड्रग्स वगैरह लेते हैं, क्योंकि जो बैकग्राउंड होता है वो अच्छा होता है, दे आर हैविंग द पावर ऑफ मनी, और ये अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ टाइम दे आर नॉट इन अ पोजीशन टू अंडरस्टैंड थिंग। और देखो ये जो रोड एक्सीडेंट होता है उसमें ऑन स्पॉट डेथ होती है, आज की डेट में बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं, न्यूज़पेपर वगैरह में आप लोग पढ़ते होंगे, तो इसमें देखो लड़के लड़कियां सारे इन्वॉल्व हो रहे हैं, बट दिस इज नॉट गुड, ठीक है, दिस इज नॉट गुड। मैं ये क्या बोल रहा हूँ कि दिस इज नॉट गुड, दिस इज नॉट गुड, इट मीन्स दैट कि अगर एक यंग और यूथ बच्चा अगर ऑन द स्पॉट डेथ होती है, देखो हमारा जो नेशन है वो यूथ यानी यंगस्टर का नेशन है, इंडिया में चांसेस ऑफ ग्रोथ इसलिए ज्यादा इंक्रीज है क्योंकि यहाँ की पॉपुलेशन का एक जो मैक्सिमम पोर्शन है वो यंग है, यूथ है, और जो हमारा नेशन का डेवलपमेंट है वो यूथ के ऊपर ही डिपेंडेंट होता है। और अगर हमारा यूथ, ठीक है, अगर हमारा यूथ एनर्जेटिक होगा, सही रास्ते पे चलेगा, विच इज ऑल्सो गुड, और अगर हमारा यूथ गलत रास्ते में चलेगा, दिस इज प्रॉब्लम फॉर अस, और इसके लिए हमको सोचने की जरूरत है, ठीक है। तो आप लोगों ने मूवी वगैरह तो देखते हैं ना, आप लोग मूवी वगैरह देखते हैं कि नहीं? अच्छा, मेरे क्लास के बच्चे तो बहुत सीधे हैं लग रहे हैं। यस सर, देखते हैं। वेरी गुड, एक लड़की ने बोला है सच, और बाकी सब लोग क्या करते हैं, ना पढ़ाई करते हैं ना मूवी देखते हैं, क्या करते हैं और तुम लोग? अच्छा, देवश्री बड़े देर के बाद अपना पास तोड़ी है और कुछ बोली है, चलिए थैंक गॉड, बहुत बहुत आभार देवश्री आपका। और बाकी लोग क्या करते हैं, उड़ता पंजाब मूवी देखी है आप लोगों ने? उड़ता पंजाब, हाँ, अभी ये हमारे जो भैया हैं, कौन से भैया, प्रफुल्ल भैया, ये इनकी आवाज सुनाई दी है, बहुत अच्छे, ठीक है। तो ये उड़ता पंजाब जो मूवी है, ये जो मूवी है ये कहीं विदेश की मूवी नहीं है, ये हमारे कंट्री का रियल स्टेटस है, ठीक है। पंजाब में ये जो ये ड्रग्स का कारोबार है वो इतना ज्यादा है, इतना रियलिस्टिक इस मूवी में दिखाया गया है कि ये लोग जो है, देखो पंजाब में बहुत सारे लोग फॉरेन में, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ये सारी जगहों पे फॉरेन अब्रॉड्स में वर्क कर रहे हैं, और वो क्या करते हैं, वो अपना पैसा अपने घर पे भेजते हैं, और वहां पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत इंक्रीज हो गया। अच्छा, वहां पे स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज हो गया तो वो लोग पैसे को क्या कर रहे हैं, ये अनाप शनाप कर रहे हैं, सुबह अर्ली मॉर्निंग गेटअप वेकअप, नशे से चालू करते हैं जिंदगी। आप लोगों को पता पंजाबी लोग वैसे भी पीते हैं, ऐसा नहीं कि हर पंजाबी पीता है, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है, लेकिन ये लोग थोड़ा दिल के उदास, नाचना, एंजॉय करना, लाइफ स्टाइल इनका इस टाइप का होता है। तो आप देखो ये लोग जो है, अगर यूथ की बात करें, अगर यूथ ये सब एक्टिविटी कर रहे हैं, मस्ती करना, पार्टी करना, डीजे जाना, डांस करना, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको बता दूं। इफ योर यूथ यू आर हैविंग सम एक्साइटमेंट टुवर्ड्स सम एक्टिविटी व्हिच यू इजीली अट्रैक्ट इंटरेस्ट, वो हो जाए, बट देयर शुड बी सम लिमिटेशन। आप उसको करो, मैं बोलता हूँ आप जाओ देखो, लेकिन उसमें एकदम इन्वॉल्व नहीं होना भाई। अगर आप नशे वशे को करने लग जाओगे, यू आर नॉट डिस्ट्रॉइंग योरसेल्फ, आप अपने प्रॉब्लम क्रिएट करते हो फैमिली मेंबर्स के लिए। एक पेरेंट जो होते हैं वो अपने बच्चों को कितने प्यार से पालते हैं बताओ, ठीक है, कितना सेक्रीफाइस करता है एक फादर, एक मदर। और अगर उसका एक यंग बच्चा, ठीक है, अगर उसकी डेथ होती है, वो तो जीते जी मर जाता है, ठीक है, तो उसके दिल पे क्या गुजरती होगी बोलो। तो वो जो उसकी लाश को कंधा दे के आग लगाने में, वो नशा करके खुद नहीं मारा, उसने अपने साथ बहुत सारे लोगों को मार दिया, उनकी फीलिंग्स को मार दिया। वो पेन कैसे, बहुत बहुत डिफिकल्ट है, इसीलिए स्पेशली यूथ और यंगस्टर है उसकी डेथ नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
तो वो एक बहुत ही गलत चीज है, ठीक है। तो वो चीज को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगर हमारा यूथ का मैच्योरिटी लेवल उस लेवल का नहीं हो, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप जो है ना, जो यूएसए का प्रेसिडेंट है, ठीक है, तो वो अपने कंट्री के लोगों को बोल रहा है कि वेकअप गेट अप, ठीक है, आप लोग जग जाओ। वो बहुत सारे पोस्ट को बैन करता है कि यहाँ पे दूसरे कंट्री की एंट्री ना मिले, ठीक है। क्योंकि अगर बाहर के लोग ही हमारे कंट्री में जॉब करते रहेंगे तो वो वहाँ की कंट्री के जो लोग है वो क्या करेंगे, बेरोजगारी भत्ता अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस लेके चलेंगे, बिकॉज देयर इज अ सिस्टम कि अगर इफ यू आर नॉट हैविंग जॉब सो गवर्नमेंट प्रोवाइड यू यू नो अनएम्प्लॉयमेंट जो आपका अलाउंस है वो प्रोवाइड करती है। बट इंडिया में ऐसा कुछ नहीं है, एनी कोई प्रॉब्लम नहीं, वी आर हैविंग आवर ओन कल्चर, तो दिस इज आल्सो प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये सारी चीजों को हमको ध्यान देखना है और हमारी मैच्योरिटी को अच्छा करना है। देयर इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, ठीक है। as far as organization is concerned, organization also always control and check whether the project is ongoing in right direction or not, तो उसको हमेशा चेक करना है। आज चेक किए दैट्स इट, नो, कल भी चेक करना है, आने वाले टाइम पे भी चेक करना है, टाइम टू टाइम चेक करना है, ठीक है। बिकॉज अगर वो सही टाइम से चलते रहेगा देन ओनली ऑब्जेक्ट एंड गोल विल बी फुलफिल ऑन दी टाइम, ठीक है। देन नेक्स्ट पॉइंट इज मैकेनिज्म। मैकेनिज्म यानी टैक्टफुली जो मशीन को यूज करते हैं, ठीक है। आज की डेट में एज फार एज टुडेज टाइम इज कंसर्न, देखो ये जो रोबोट कल्चर भी आ रहा है, ठीक है। डिफेंस में भी ये जो आप लोगों ने देखा होगा, क्या देखा होगा, ये जो ड्रोन बना रहे हैं, ड्रोन होते हैं, उसको भी नाउअडेज दिस ड्रोन इज आल्सो यूजिंग इन डिफेंस। देखो जो बड़े ड्रोन्स होते हैं ना उसमें वॉइस ज्यादा होती है, लेकिन वॉइस को डिक्रीज करके हम अपने एनिमीज के ऊपर इजीली वी कैन ऑब्जर्व एंड वॉच, नॉट ओनली डेज, नाइट में भी हम कर सकते हैं, ठीक है। बिकॉज मैन हैविंग आल्सो लिमिटेशन टू वॉच एंड ऑब्जर्व, लेकिन अगर विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजी मैकेनिज्म को यूज कर रहे हैं क्या करने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए, कहीं दुश्मन कहीं घात लगा के तो नहीं बैठा, वो कहीं से कुछ अनफेयर एक्टिविटीज में इन्वॉल्व तो नहीं हो रहा, वो कहीं अपने हथियार को इधर से उधर मूव तो नहीं कर रहा। सो वी कैन यूज मैकेनिज्म व्हाइल ऑब्जर्विंग आवर एनिमीज। तो ये जो मैकेनिज्म है वो अल्टीमेटली किसी कंपनी के द्वारा ही फुलफिल किया जाता है, ठीक है। तो नाउअडेज जो रोबोटिक कल्चर आ रहा है, ठीक है, आज की डेट में मैन वर्क कर रहा है, बट आपको पता है कि मशीन भी बहुत परफेक्ट होती है, लेस टाइम पे परफेक्ट वर्क करके कंप्लीट करती है। सो देयर इज अ मैकेनिज्म, ठीक है। तो आप देखो ये मैकेनिज्म में भी जो कॉस्ट है वो चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो mechanism also one thing, it is a mechanism according to which something or somebody is directing to follow the predetermined rules in a business enterprise. It is the job of the manager to control the performance of work and workers placed under his charge. अगर आपको किसी पोस्ट पे रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड की गई है सो यू शुड चेक, ठीक है, आप उसको फॉलो करो और आप उसको टाइम टू टाइम मैनेज करो, ओके। इट मींस कंट्रोल। द नेक्स्ट पॉइंट इज डायनामिक प्रोसेस, ठीक है। सो डायनामिक सी अगर आपको यू आर हैविंग ambitious and higher goals, higher dreams in your life, so definitely you will become dynamic in nature. In same way, if you are interested to differentiate your organization as compared to other existing one, definitely your organization thinking और जो रिसर्च वगैरह करते हैं वो कंटिन्यूअस होना चाहिए और डायनामिक होना चाहिए, ठीक है। आज की डेट में देखो जो कंपनीज है मार्केट में जो चल रही है, ठीक है, तो आप लोग रनिंग वगैरह करते हैं, रनिंग
से हमारा कोई लेने देने ना। आप लोग स्पोर्ट्स शू पहनते हैं? सर। हाँ, यस सर। स्पोर्ट्स शू पहनते हैं। अच्छा, कौन सी कंपनी का पहनते हो देवयानी? सब नाइकी का और बाटा का, कुछ भी जो मिल कुछ जाए। मतलब हाँ, मतलब जो कितने? मेरे को अच्छा लगता है, कंफर्टेबल, और जो उसका स्टाइल अच्छा लगता है, दिखने में जो अच्छा रहे। अच्छा, दिखने में अच्छा है। और वेरी गुड। बाकी और बाकी लोग सो रहे हैं क्या? पुनिका, वेयर इज पुनिका? यस सर। हाँ, तुम बताओ जरा, तुम तो जिम विम जाते हो, कौन सा शूज पहनते हो भाई? सर स्केचर्स एडिडास का। हैं? अंडर आर्मर का तो नहीं पहनते हो? बहुत नो कॉस्टली सर। ब्रांड है। कितने का शू? शू की कॉस्ट कितनी है? सर 5 to 6,000। तुम्हारे पास कितने वाला है? 5 to 6,000। मत तुम कितने का पहनते हो ये बताओ, सीधा सीधा मुद्दे की बात करो। सर मेरे 6,000 का, एक 5,800 वाली है। अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है, कि ये जो शूज होते हैं ना, ये जैसा कि ये बोल रही है, ये इतना महंगा शू पहनती है, वैसे ही इतना महंगा शू, ठीक है। सी व्हाट हैपेंड इफ यू आर हैविंग परचेसिंग पावर कैपेसिटी, डेफिनेटली यू हैव टू शो इन फ्रंट ऑफ अदर्स, तो आप ले सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप देखो कैंपस के शूज वगैरह देखो, ठीक है, कैंपस हो गया, लांसर हो गया, ठीक है, ये लोग जो है, आपको मैं बता रहा हूँ, मैं 400 रुपीज का शू देखा था, इतना बढ़िया शू था, इतना लाइट वेट। लांसर नाम सुना है आप लोगों ने? नाम सुना है कि नहीं? लांसर, कैंपस, नाम सुना है? यस सर, यस कैंपस सर। सुना है। अच्छा, वेरी गुड। तो ये लोग क्या करते हैं, अच्छा लांसर, वो कैंपस, ये तो बड़ी बात हो गई। अभी एमआई भी शू लॉन्च कर रहा है, पता है आपको? एमआई का नाम सुना है आपने? यस सर। सर खादी भी शू खादी, लॉन्च कर वेरी दिया गुड। आपने। ये यस कौन सर। बोला? हाँ, ईशिता बैनर्जी, ये लड़की अच्छा बात करती है, मैं खुश हो जाता हूँ। देखो क्या होता है कि कभी भी किसी भी कंपनी का अगर कोई प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर रही है, इट मीन्स दैट देयर इज सम कंसेप्ट। ये जो खादी की बात कर रही है लड़की, इसके पीछे कहीं ना कहीं मेन कंसेप्ट है कि we all are Indian and India is my country, so I am interested to opt my domestic product instead of opting foreigner products, ठीक है। तो फॉरेन के प्रोडक्ट्स को हम बाई कर, लोकल फॉर वोकल का जो अभी चला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो कंपनीज होती है, जैसे सपोज एमआई, ठीक है, आप लोग इतने महंगे महंगे मोबाइल रखते हो, ठीक है, 32 इंच का मोबाइल, 32 इंच का मोबाइल जो है ना, वो एमआई का 12,500 में आता है। इज इट गुड और बैड? 12,500 में, 12,500 रुपए में 32 इंच की टीवी आ जाती है। इज इट गुड और बैड? इज इट गुड और बैड? इज इट गुड और बैड? टेल मी। सही है गुड। सर। नीतू नायर क्या बोल रही? हाँ, क्या बोल रहे हो प्रफुल्ल, बोलो। सर सही है। 32 इंच की टीवी 12,500 में आ रही है, ठीक है, उससे महंगा मोबाइल है आपका, ठीक है। तो ये जो है ना, वो इंडियन कस्टमर्स की नब्ज है, जिसको एमआई पकड़ रहा है, ठीक है, कि ये लोग जो है ना, ये, और इसकी टीवी कोई ऐसी खराब टीवी नहीं है, 1 ईयर की वारंटी तो प्रोवाइड करता है और अच्छा चलता है अगर आप उसको ठीक से रखोगे तो, ठीक है। तो सी इट्स अगर व्हेन वी टॉक अबाउट टुडेज टाइम, जो मिडिल क्लास फैमिली के जो लोग होते हैं, वो यही चाहते हैं कि हम जो पे कर रहे हैं हमको उसका वर्थ मिले, ठीक है। इफ आई एम पेइंग 12,500, टीवी सोनी भी बनाती, लेकिन उसके और इसके प्राइस में बहुत डिफरेंस है। एमआई ने अभी शूज भी बनाना स्टार्ट कर दिया है, एज इशिता टोल्ड दैट की खादी, खादी देखो आज का नहीं, बहुत पुराना ब्रांड है, लेकिन वो जो है उसका एक अपना एक
ट्रेंड है, एक जो ट्रेडिशनल है, बस उसी में चलता है। वो ज्यादा इनोवेटिवनेस वो सब नहीं लाता। लेकिन अगर व्हेन वी टॉक अबाउट प्रोडक्ट, तो उसको चेंज लाना पड़ेगा, टाइम टू टाइम चेंज लाना पड़ेगा। ठीक है, रॉयल एनफील्ड देखा है आप लोगों ने? रॉयल एनफील्ड, रॉयल एनफील्ड देखा है? यस सर। रॉयल एनफील्ड जो है वो यस सर। 350 सीसी जो अभी आ रही है, उसका कलर देखा, कलर कॉम्बिनेशन पहले वो 1.5 लाख की आती, अभी वो 2,25,000 की आ रही है। उसका जो कलर शेडिंग है, ठीक है, वो आजकल कलर्स भी अलग अलग आ गए ना, क्या बोलते हैं उसको, क्या ब्लैक, कार्बन ब्लैक, ठीक है, कार्बन ब्लैक में वो जो उसके जो शेड है वो रेड में आ रहे हैं, ठीक है, तो वो एक अलग इंप्रेशन क्रिएट करता है। बेस जो है ना वो सेम है, 350 सीसी रॉयल एनफील्ड, सेम बेस सेम है, लेकिन उसमें क्या चेंज लाया, उसका कलर जो है, कलर कॉम्बिनेशन को चेंज लाया। वन थिंग जो और एक और चेंज आ रहा है वो ये है कि कंपनी इज नाउअडेज प्रोवाइडिंग 5 ईयर इंश्योरेंस। ठीक है, वो कंपनी दे रही है, आप 5 ईयर इंश्योरेंस प्रोवाइड कर रही है, ठीक है, ताकि अगर कोई भी लॉस ऑफ डैमेज वगैरह कुछ भी होता है तो यू कैन इजीली क्लेम और आपका सेटल हो जाए। ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा कॉस्टली है प्रोडक्ट। ठीक है, तो देखो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अमाउंट, नॉट ओनली अमाउंट मैटर्स। ठीक है, आप ये चेक करो कि क्वालिटी अगर अच्छी है, ठीक है, क्वालिटी भी आ रही हो, ठीक है, और आपको प्राइस मिल रहा है चीप कॉस्ट पे, अगर अपने को कम कॉस्ट पे अच्छी चीज मिल रही है, विच इज गुड। क्योंकि यहाँ जो इंडिया का जो कस्टमर्स है वो हमेशा जो चीप कॉस्ट पे अवेलेबल, और स्पेशली अगर वो हमारे इंडियन प्रोडक्ट है तो बहुत अच्छी, गुड गुड है। ठीक है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो सारी चीजें हैं उसको अपने माइंड में रखना है। ठीक है, तो इसमें भी देखो, जो अपन शूज वगैरह का बात कर रहे हैं ना, उसमें भी आजकल कॉपी आ गया, समझ में नहीं आता। एक शूज की कॉस्ट है 5,000 और उसका कॉपी जो है उसका प्राइस है 999, तो वो भी आइडेंटिफाई थोड़ा सा डिफिकल्ट है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। ये डायनामिक प्रोसेस हो गया। ठीक है, डायनामिक प्रोसेस में एमआई विच इज आल्सो वन ऑफ द गुड एग्जांपल, क्योंकि वो टीवी भी बना रहा है, वो मोबाइल तो बना ही रहा है, और साथ में अब शूज भी बनाने लग गया, बैग भी बनाने लग गया, आप लोग जो हेडफोन यूज करते हैं कान में लगा के वो भी बना रहा है। ठीक है, स्मार्ट वॉच भी बना रहा है। ठीक है, तो डायनामिक है, वो कस्टमर के अकॉर्डिंग, कस्टमर नीड एंड रिक्वायरमेंट, दे आर सर्विंग n number of varieties in particular brand, so dynamic in process. The next point is forward looking. तो देखो हमेशा अपने को क्या करना है, we should always looking forward, but you should learn by your past. ठीक है, अगर you commit any sort of mistake in your past, तो उससे आपको सीखना है, and don't repeat your mistake again. ठीक है, क्योंकि लाइफ हमेशा आपको चांस नहीं देगा। तो सी, आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि हमेशा आगे देखना है, लेकिन अपने जो पीछे से है उससे अपना एक्सपीरियंस को बढ़ाना है। और यू वर कमिट एनी सॉर्ट ऑफ, देखो लाइफ में गलतियां होती ही हैं। ठीक है, नो वन कैन एंड परफेक्ट, तो सबसे कुछ ना कुछ गलतियां होती है, तो उसको बार बार रिपीट नहीं करना। अगर मेरे से कोई गलती हुई है, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, आई हैव टू लर्न सम चैप्टर फ्रॉम दिस मिस्टेक, और मुझे उसके आगे जाना। ठीक है, द नेक्स्ट पॉइंट इज एक्शन ओरिएंटेड। ठीक है, एक्शन ओरिएंटेड की जो बात कर रहे हैं, इट मींस दैट यू शुड बिकम फैमिलियर विद ग्राउंड रियलिटीज। ठीक है, द एसेंस ऑफ द कंट्रोल इज द करेक्टिव एक्शन दैट ब्रिंग्स प्लान एंड परफॉर्मेंस क्लोज टू ईच अदर। ठीक है, plan and performance, it means that if you are having plan, you have to also perform according to your plan. ठीक है, then coordinate integrated system, देखो हर चीज एक दूसरे से रिलेटेड है, कहीं ना कहीं हम कनेक्टेड है, तो उस कनेक्टिविटी को ब्रेकअप नहीं करना है। कंट्रोल सिस्टम इज coordinated integrated system, this stresses that data collection for one purpose may differ from those with another purpose. ठीक है, तो हर एक प्लान हर जगह फिट नहीं हो पाएगा। ठीक है,
ठीक है, सो ठीक है, ये कुछ और है, ठीक है, यस यस। सो आप लोगों की नेक्स्ट क्लास होगी, आई थिंक टाइम इज ओवर, ठीक है। सो वी विल मीट अगेन। एक मिनट, ये कैसे, इधर आ जाओ। एक सेकंड में अटेंडेंस ले लेता हूँ बस। Okay, then have a nice day. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. विषय ये कौन है भाई? Class is over now.